तो चलिए आज का हमारा क्वेश्चन देखते हैं। प्रोडक्शन इंक्रीज करने के लिए पोल्ट्री, फिशरीज और बी कीपिंग में क्या कॉमन है? सोचो जरा, ये तीनों एक्टिविटीज एक दूसरे से कितनी डिफरेंट है ना? एक तरफ है मुर्गी पालन यानी पोल्ट्री, दूसरी तरफ मछली पालन फिशरीज और तीसरी तरफ है मधुमक्खी पालन यानी बी कीपिंग। तो इन तीनों में आखिर वो कौन सा कॉमन फैक्टर है जिसे इन सब का प्रोडक्शन बढ़ाया जा सकता है? अब देखो, इसका सीधा सीधा आंसर देने से पहले एक चीज समझना बहुत जरूरी है। ये जो टर्म है इंक्रीजिंग प्रोडक्शन, इसका एक्चुअल मीनिंग इन तीनों के लिए है क्या? क्योंकि तीनों का जो प्रोडक्शन गोल है, जो फाइनल रिजल्ट हमें चाहिए, वो तो अलग अलग है। जब तक हमें गोल ही अच्छे से क्लियर नहीं होगा तब तक हम कॉमन स्टेप्स कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, राइट? इस स्लाइड को जरा ध्यान से ऑब्जर्व करो। जब हम पोल्ट्री की बात करते हैं तो हमारा प्रोडक्शन गोल क्या होता है? ज्यादा से ज्यादा एग्स और मीट, सिंपल। फिशरीज में हमारा गोल है मोर फिश। और बी कीपिंग में हमारा मेन एम है ज्यादा हनी और बी वैक्स कलेक्ट करना। तो ये बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है कि तीनों के फाइनल प्रोडक्ट्स एकदम डिफरेंट है। तो हमने ये तो समझ लिया कि सबके गोल्स अलग हैं, लेकिन इंटरेस्टिंग पार्ट अब शुरू होता है। इन अलग अलग गोल्स तक पहुंचने का जो रास्ता है ना, उसमें कुछ स्टेप्स बिल्कुल कॉमन है। और इसका सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट कॉमन फैक्टर है प्रॉपर मैनेजमेंट। अब मैनेजमेंट का मतलब क्या है इन तीनों केसेस में? देखो, पोल्ट्री के लिए इसका मतलब है कि उनके शेड्स यानी उनके घर एकदम क्लीन, स्पेशियस और वेल वेंटिलेटेड होने चाहिए। फिशरीज के केस में पॉन्ड या टैंक के पानी की क्वालिटी मेंटेन करना, जैसे कि उसका पीएच और ऑक्सीजन लेवल अच्छा रखना, सबसे बड़ा मैनेजमेंट फैक्टर है। और बी कीपिंग में बी हाइव्स को सही जगह पर प्लेस करना और उन्हें अच्छे से मेंटेन करना क्रूशल है। मतलब सबसे पहला कॉमन स्टेप है उन्हें एक अच्छी लिविंग कंडीशन प्रोवाइड करना। ठीक है, अच्छी लिविंग कंडीशन दे दी, एक बेटर एनवायरनमेंट क्रिएट कर दिया, ये एक बहुत अच्छा स्टार्ट है। पर क्या इतना काफ़ी है? सोचो, अगर आपके पास ऐसी हेन्स हैं जो अंडे ही कम देती हैं, या ऐसी फिश जिसका ग्रोथ रेट ही स्लो है, तो इसका मतलब ये हुआ कि हमें सिर्फ एनवायरनमेंट पर ही नहीं बल्कि उन एनिमल्स की अपनी क्वालिटी पर भी फोकस करना पड़ेगा। और इसके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट साइंटिफिक प्रोसेस यूज होता है जिसे कहते हैं सिलेक्टिव ब्रीडिंग। ये डेफिनेशन आपके एग्जाम्स के लिए गोल्ड है, इसे अच्छे से समझ लो। सिलेक्टिव ब्रीडिंग बेसिकली वो प्रोसेस है जिसमें हम डिजायर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स यानी अच्छे गुणों वाले पेरेंट ऑर्गेनिजम्स को चूज करते हैं। क्यों? ताकि उनके जो ऑफस्प्रिंग हो उनमें भी वही अच्छे ट्रेट्स ट्रांसफर हों। इस प्रोसेस से हमें इम्प्रूव्ड वैरायटीज मिलती हैं, और यही है हमारा दूसरा कॉमन फैक्टर। चलो, इसकी कुछ रियल लाइफ एग्जाम्पल्स देखते हैं। पोल्ट्री में सिलेक्टिव ब्रीडिंग से हमने ब्रॉयलर्स बनाए हैं स्पेसिफिकली मीट के लिए, और लेयर्स जैसे कि लेगहॉर्न वैरायटी ज़्यादा एग्स देने के लिए। फिशरीज में हम फास्ट ग्रोइंग फिश स्पीशीज जैसे कैटला को पालते हैं, और बी कीपिंग में ए मेलिफेरा जैसी बी वैरायटीज यूज की जाती हैं जो बहुत ज़्यादा हनी कलेक्ट करती हैं। तो देखा आपने, तीनों फील्ड्स में इम्प्रूव्ड ब्रीड्स का यूज एक बहुत बड़ा कॉमन फैक्टर है। एक बहुत ही फेमस कहावत है, यू आर वॉट यू ईट। और ये बात सिर्फ इंसानों पर नहीं, हर लिविंग बीइंग पर अप्लाई होती है। और यही कोट हमें हमारे तीसरे कॉमन फैक्टर की तरफ ले जाता है, जो कि है न्यूट्रिशन। बेस्ट से बेस्ट ब्रीड भी तब तक अच्छा रिजल्ट नहीं देगी जब तक उसे अच्छा खाना यानी क्वालिटी न्यूट्रिशन ना मिले। जैसे आप इस टेबल में देख सकते हो, पोल्ट्री को एक प्रोटीन रिच डाइट चाहिए जिसमें सारे विटामिन्स और मिनरल्स हों। फिश के लिए एक न्यूट्रिशनली बैलेंस्ड फीड जरूरी है, और बीज के लिए उनके आसपास ढेर सारे फूल होने चाहिए ताकि उन्हें भरपूर नेक्टर मिल सके। तो क्वालिटी फूड प्रोवाइड करना तीनों के लिए एक कॉमन रिक्वायरमेंट है। चलो, अब तक की स्टोरी को रिकैप करते हैं। हमने उन्हें अच्छा घर दे दिया, इम्प्रूव ब्रीड्स भी ले आए और अच्छा खाना भी दे रहे। सब परफेक्ट लग रहा है ना? लेकिन सोचो, अगर वो बीमार पड़ गए तो सारी मेहनत वेस्ट हो जाएगी। और यही बात हमें हमारे आखिरी और बहुत इंपॉर्टेंट कॉमन फैक्टर पर लाती है, प्रोटेक्शन। प्रोटेक्शन का सीधा सा मतलब है उन्हें बीमारियों से और पेस्ट से बचाना, और इसके लिए भी कुछ कॉमन स्टेप्स फॉलो किए जाते हैं। पहला, जहां वो रहते हैं वहां हाइजीन और क्लीनलीनेस मेंटेन करना। दूसरा, उन्हें रेगुलर मॉनिटर करना ताकि किसी भी बीमारी के साइन का शुरुआत में ही पता चल जाए। और तीसरा, अगर कोई प्रॉब्लम दिखे तो प्रॉपर मेथड से उसे प्रिवेंट करना और कंट्रोल करना। ये प्रोटेक्टिव शील्ड तीनों के लिए ही एकदम जरूरी है। तो फाइनली इन सबको जोड़कर हमारे क्वेश्चन का कंप्लीट आंसर मिलता है। इन 4 पिलर्स को देखो, चाहे पोल्ट्री हो, फिशरीज हो या बी कीपिंग हो, प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए ये 4 चीजें ही कॉमन है। नंबर 1, प्रॉपर मैनेजमेंट एंड हाउसिंग।
नंबर 2, यूज ऑफ इम्प्रूव्ड ब्रीड्स, जिसे हम सिलेक्टिव ब्रीडिंग से हासिल करते हैं। नंबर 3, सप्लाई ऑफ क्वालिटी एंड न्यूट्रिशियस फूड। और नंबर 4, प्रोटेक्शन फ्रॉम डिजीजेस एंड पेस्ट्स। इन चारों फैक्टर्स को ध्यान में रखेंगे तो प्रोडक्शन जरूर इंक्रीज होगा। वी होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और क्वेश्चन से रिलेटेड कॉन्सेप्ट्स क्रिस्टल क्लियर हो गए होंगे। विल सी यू इन नेक्स्ट वीडियो। टिल देन, टाटा, बाय बाय।